डबल हेयर कैसे हेयर ती छना वर लगे अच्छा ड्रॉइंग सो यार बना छो द्वार बना जरा द्वार है क्या द्वार क्या now we are like moving on. Now yeah, you need to short gone or hardest. No, not K. Oh, थाका सा बियर्ड ना है पे ये दिस ना दी तो वो kindness तो embed सारे आतस पे क्या ना बेरी वर पे का जाओ भाई गान के ये मिस तो वही मैं आमानी होगी पे उछाल डैडे और डैडे अमान जी की बात क्या कर रही हो ना मां पैसे थोड़े फार्मल लो वहीं ताजा मां से यार ना सुधार तुझे हेरे सोच दगड़ वाजे हाय सलाई सॉरी या सोच है रे क्या बजे क्या पाए बाबा मस्त हो और मुझे सही ना है तो जैसे जोर से पास जा रहा है जवान वाजी से है रे सुची था ना तो ये कुछ कातरो अच्छा वेर लग गया वेर सस्ता गया तातले पागा गान चाय चाय से चाय दा डैडी ये करना है गनाड़ी छुआ और सर के खार नाम ना लगे हां और सर मिसाल है तो जंक्शन आवा हां सोच है रे क्या से लग रहा है चावल तो हारो के फिर चोशन पापा ये मैंने अच्छा नहीं मारना आया से आया आ ना ये क्या जो गान है इसने क्या है ऐसा और बोको ने हो गए अंदर सुबह अंदर है ठोस में अंदर हाँ इसने क्या है ये मिस्टर बनाओ बोको ही गान बता तेरा बा जान हाय जड़ा तो जंक्शन तो तो सॉस ये था ना ये आध घंटे ते लग गया ना सुगान जैसे नदी साफ कर दी डैडी बनाई नहीं साथ मेरी ओ नो जान जाए तो जानना ना हां मेरा बा डैडी आओ कोड बना क्या है तभी ये गया अंदर अंदर गए बासो बासा बात कर पाऊँ